आपकी बाइक पे ब्रेक लगाते ही ये साउंड आ रहा है। ये वीडियो आपको ज़रूर काम आने वाला है, वीडियो पूरा देखिए। आप घर बैठे ही इसका सॉल्यूशन घर में कर सकते हैं, इसलिए आपको पहले व्हील खोलना पड़ेगा। आप देख सकते हैं इसमें लाइनर की पूरी घिसाई हो चुका है। इससे नॉइज आने का चांसेस रहता है पानी में जाने के वास्ते। आप देख सकते हैं नया लाइनर है ये दोनों मैं इंस्टॉल करूँगा। ये इंस्टॉल होने के बाद नॉइज़ का साउंड बिल्कुल बंद होगा फ्रेंड्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सी यू नेक्स्ट वीडियो में।